अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हो आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल इंडियन यूट्यूबर सूर्य पटेल। तो गाइस मुझे आज एक बहुत ही प्यारा चैलेंज मिला है। प्यारा नहीं कहूँगी, थोड़ा सा चटपटा सा, थोड़ा सा स्पाइसी सा है। तो गाइस ये चैलेंज क्या है कि मुझे हॉट स्पाइसी नूडल्स खाने के बाद हिकअप लाने की कोशिश करनी है। तो आई होप कि मैं ये चैलेंज कर पाऊँ। बट सबसे पहले तो मैंने नूडल्स को यानी कि मैगी को उबालने के लिए रख लिया है। आप देख सकते हो गाइस, ये रहा। अभी इसके बाद मैं क्या करूंगी, इसको थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए मैं इसमें थोड़ी सी अनियन डालूंगी, थोड़ी सी टोमेटो डालूंगी, थोड़ी सी कैप्सिकम डालूंगी और इसमें बहुत सारी रेड चिली पाउडर डालूंगी। तो गाइस चलो हम स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। वैसे ये मैं भी उबल चुका हो तो इसको मैं निकाल लूं, फिर देख लेते हैं हम। लगता तो नहीं है बट आई थिंक हो गया है। तो हम इसे निकाल लेते हैं क्योंकि अभी से हमको फ्राई करना है। तो मैं उबालने के बाद इसको फ्राई करती हूँ और इसे थोड़ा सा स्पाइसी बनाती हूँ, थोड़ा सा चटपटा बनाती हूँ। फिर इसके बाद हमें इसे खाना है। लेट्स गो गाइस, स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। गर्मी चाहिए होगी, छन्नी चाहिए होगी हमें इसे गाड़ने के लिए, पानी निकालने के लिए। हाँ ये बात आती है रेड चिली पाउडर की। तो मैं रेड चिली पाउडर कितना डालती हूँ आप देखते रहिएगा, ठीक है। तो रेड चिली पाउडर डालना है हमें बहुत ज़्यादा, क्योंकि हमें बनाना है हॉट एंड स्पाइसी नूडल्स। तो इसी वजह से, ठीक है गाइस। तो इसमें हम रेड चिली पाउडर डाल रहे हैं, देख सकते हो आप। इतने से नूडल्स में मैं एक पूरा स्पून भर के रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। दूसरा अभी देखते हैं कितना तीखा होता है, ठीक है। अभी इसको मुझे खाना है वो भी हिकअप चैलेंज के लिए, ठीक है गाइस। तो आप देख सकते हो नूडल्स मैगी का मसाला रेडी है। वो भी बहुत ज़्यादा चिल्ली ऐड की हुई है मैंने, आप देख सकते हो, है ना। तो अभी अच्छे से होने देंगे। बहुत ज़्यादा रेड चिली पाउडर है, पता नहीं क्या होगा, आई डोंट नो गाइस। थोड़ी सी ऑयल डालूंगी। गाइस आप देख सकते हो रेड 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 रेड, इसका टेक्सचर मिल रहा है आपको, पूरा का पूरा रेड है, आप देख सकते हो। तो इसको अंदर हम अभी डालेंगे कितना सा नूडल्स। तो गाइज आप देख सकते हो रेड रेड नूडल्स, रेड रेड मैगी। और यार लुक वाइज बहुत तीखा लग रहा है। देखते हैं, मैं मैगी मसाला ऊपर से छिड़क रही हूँ इसके ऊपर से, ज़्यादा नहीं। अब हम स्टार्ट करेंगे खाना, वो भी पानी के बिना। ठीक है, पहले इसको साफ कर ले। तो गाइस हमें इसको खाना स्टार्ट करना है। मुझे तो देखकर ही डर लग रहा है, पता नहीं क्या करे, आई डोंट नो। तो अभी हमें इसको खाना है, बट हिम्मत नहीं हो रही है, क्या करें समझ में नहीं आ रहा है। गाइस आई डोंट नो व्हाई। तो गाइस मुझे तो इसे देखकर ही डर लग रहा है, क्या करूं, खाऊं ना खाऊं, खाऊं ना खाऊं। हाँ मेरी हिम्मत नहीं हो रही है गाइस, बिल्कुल भी नहीं खाऊंगी मैं। यार बहुत ज़्यादा स्पाइसी, शिट।
कैसे खाऊं। चलो गाइस, हम इसे खाना स्टार्ट करते हैं। बहुत हॉट है, बहुत ज़्यादा। तो जैसे कि गाइस आपको पता होगा, हिकअप लाने के लिए जल्दी जल्दी खाना ज़रूरी है, प्लस के वाटर पीना, यानी कि पानी बिल्कुल भी पीना नहीं है। और हिकअप लाने के लिए बहुत जल्दी जल्दी खाना पड़ेगा और बहुत ही ज़्यादा बिग कोड लगाने, लाइक बड़े बड़े लुक में लेने पड़ेंगे मुझे, तो ही मैं हिकअप ला पाऊँगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम अपनी हिकअप चैलेंज। तो मैं यहाँ पे हॉट और बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी नूडल्स खा रही हूँ। अभी से मेरी हालत ख़राब है, बट स्टिल आई विल ट्राई। Guys, देख सकते हो मेरे आंसू। जल्दी जल्दी खाना ज़रूरी है, बट स्टिल can't, I don't know why. बहुत गर्म है। मैं थोड़ा ठंडा होने दो इसे, इतनी देर में आपको थोड़ा सा पानी तो मैं बिल्कुल नहीं पीऊँगी क्योंकि हिकअप लाना है ना, इसलिए। हिकअप आजा हिकअप आएगा। गाइस स्वादिष्ट बहुत बना है, जस्ट लिटिल बट तीखा है क्योंकि मैंने रेड चिली पाउडर ज़्यादा डाला था ना, इसलिए। बट आप इस तरीके से बना के खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना है। जैसे कि कैप्सिकम, अनियन, जीरा वगैरह डाल के देसी स्टाइल में बना सकते हो, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बना है। बट जस्ट चिली पाउडर थोड़ा सा कम डालिएगा, मैंने ज़्यादा डाला है बिकॉज मुझे हिकअप चैलेंज करना था ना, इसलिए। ओके गाइस, एकदम चाइनीज़ की तरह बना है, लाइक चाइनीज़ नूडल्स मिलते हैं ना, वैसे ही बना है। जिस
टिक्का है। ऑलमोस्ट फिनिश होने वाला है। मैंने एक बूंद भी पानी नहीं पिया है। गाइस इसकी इतनी ज़्यादा नहीं है, बता रही है स्लोली स्लो। गाइस मैं पानी पी लूँ, मुझे बहुत तीखा लग रहा है। नहीं मैं फिनिश किया हूँ, आप देख सकते हो। और इसकी मुझे ज़्यादा नहीं आई है, 2-3 बार है। अब मुझे पानी पीना पड़ेगा। आप देख सकते हो मैंने पूरा बाउल भर के नूडल्स फिनिश किए हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी। 2 चिली पाउडर, 2 चम्मच चिली पाउडर भर के, और मेरी हालत खराब है, मुझे पानी पीना नहीं पड़ेगा। हाँ गाइस बहुत गर्मी लग रही है। मुझे पानी पीना ही पड़ेगा गाइस। सॉरी बाय एंड थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। मुझे बहुत ज़्यादा हिचकी प्लस के बहुत ज़्यादा तीखा लग रहा है। आई डोंट नो व्हाई। ओके मुझे पानी पीना पड़ेगा गाइस। ओके तो गाइस आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। अगर ये हिचकी चैलेंज वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर दे दीजिएगा। और गाइस मैंने पूरी कोशिश की हिचकी लाने की, चूँकि मैं इतनी ज़्यादा कामयाब नहीं रही,
मैं 2-3 बार इसकी लाई हूँ। सो अगर आपको पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। ओके गाइस, आपको मिलते हैं नए वीडियो, नए ब्लॉग और नए ट्यूटोरियल के साथ। मैं पी लेती हूँ पानी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा तीखा लग रहा है, प्लस के बहुत ज़्यादा है फीलिंग लाइक हिचकी आ रहा है। सो बाय एवरीवन, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो, बाय बाय।